अटेर के घाटियों में बसी हैं कई कहानियां, कुछ भूली तो कुछ जगमगाती निशानियां। अटेर के प्राचीन किले और चंबल की अविरल धारा से कुछ ही कोस दूर इन्हीं गहन घाटियों में विराजमान है मां चामुंडा देवी का पावन धाम। अटेर की उन ज्वलंत दैवीय निशानियों में से एक जो समय के साथ और भी प्रज्वलित हो उठी है। नवरात्रि के इस पावन चक्र में चंबल दस्तक की टीम ने मां के उसी परम धाम में अपनी यात्रा की। अटेर के प्रसिद्ध चामुंडा देवी मंदिर अपने एक स्वर्णिम गौरवशाली इतिहास का मूक साक्षी रहा है। चंबल की गहरी खाइयों और दुर्गम प्रदेशों में गोपनीय मां चामुंडा का यह प्राचीनतम स्थल 5 शताब्दियों से भी अधिक प्राचीन माना जाता है। एक ऐसा स्थान जहां समय थम सा गया है और वायुमंडल में तांत्रिक साधनाओं और दिव्य आराधनाओं की प्राचीन गूंज आज भी अनुभव की जा सकती है। किंतु इस मंदिर की यह चमत्कारिक पुनर्प्राणना हुई है एक सिद्ध संत स्वामी प्रेमानंद सरस्वती की अडिग साधना और लगन से। उनके निष्ठापूर्ण प्रयत्नों ने इस प्राचीन खंडहर को पुनः एक जीवंत, स्पंदनशील आध्यात्मिक केंद्र में रूपांतरित कर दिया। संत प्रेमानंद इसे मां की विशेष कृपा और उनकी चमत्कारिक शक्ति का प्रत्यक्ष प्रमाण मानते हैं। यह मंदिर केवल श्रद्धा और भक्ति का ही प्रतीक नहीं, बल्कि साहस और इतिहास का एक जीवंत अध्याय भी है। उस युग में भी जब इन अंचलों में डाकुओं का आतंक छाया